सॉन्ग, तीनों सॉन्ग मिक्स है। मैं बारी बारी करके चलाता हूँ और साउंड क्वालिटी चेक करेंगे। ये सॉन्ग है नाम चल है, ये हरियाणवी सॉन्ग है, तो इस पे देखते हैं कैसा है। ठीक है, अभी मैं चलाता हूँ। ये भी के डी का सॉन्ग है, हरियाणवी सॉन्ग है ये भी, मिजी। तो इस पे भी देखते हैं। और अभी हम तीसरा सॉन्ग चलाते हैं। गाइस ईयरफोन लगाना ना भूलें, क्योंकि साउंड की क्वालिटी का पता ईयरफोन से ही चलता है, ऐसे नहीं पता लगता कि क्वालिटी कैसी है। तो ईयरफोन ज़रूर लगाएं, ईयरबड्स लगाएं, तो तभी इसकी साउंड क्वालिटी आप चेक कर पाएंगे। तो अभी ये वाला सॉन्ग है ये यो हनी सिंह का सॉन्ग है, पंजाबी सॉन्ग है, मनाली ट्रेंड्स। तो ये देखते हैं इसमें। और मैं छोटी छोटी क्लिप इसलिए चला रहा हूँ ताकि ये कॉपीराइट का इशू होता है, तो वीडियो ब्लॉक हो जाती है जैसा कि आपको पता होगा, तो इसलिए मैं काफ़ी शॉर्ट वहीं चला रहा हूँ। क्या ज़बरदस्त पेस है गाइस। और ये अभी इसकी हाफ वॉल्यूम है। तो ये आ गया अभी दिलजीत दोसांझ का है, बोर्न टू शाइन, जैसा कि ये काफ़ी फेमस सॉन्ग है। तो इसकी साउंड चेक करते हैं। देखिए होगी दोस्तों, ये है अपना वखरा स्वैग, ये बादशाह का है। तो इसको प्ले करते हैं। अभी नेक्स्ट सॉन्ग है ये आखी ताल लीवानी, ये भी हरियाणवी सॉन्ग है, तो ये भी देखते हैं। तो गाइस अभी वैसे हाफ वॉल्यूम के साथ काफ़ी बेस आता है सर, क्योंकि ये मेरा वैसे रूम है, बंद है पूरा, तो इसमें है। ये नेक्स्ट सॉन्ग है तौबा तौबा, ये पंजाबी सॉन्ग है, ये तृप्ति दिमरी करण औजला का। तो हमें चलाते हैं। ये अभी नेक्स्ट सॉन्ग है लेठल जट्टी, ये पंजाबी सॉन्ग है, ये देखते हैं।